हेलो फ्रेंड, मैं अमित कुमार गोल्डन एरा एजुकेशन में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं जनरल साइंस सामान्य विज्ञान का क्वेश्चन। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त होगा। दोस्तों, पिछले वीडियो में हम आप लोगों को 2 क्विज का क्वेश्चन दिए थे, जिसको सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति कहलाती है। दोस्तों, शक्ति यानी पावर, कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। हमारा जो सही आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन, कार्य करने की दर। शक्ति यानी पावर को पी से डिनोट करते हैं दोस्तों। पी बराबर जो होता है दोस्तों, पी बराबर होता है W/T, जहाँ W जो है वर्क यानी कार्य को डिनोट करता है, T जो है टाइम यानी समय को डिनोट करता है। दोस्तों, कार्य का जो ऐसा यूनिट होता है जूल होता है, और समय का जो ऐसा यूनिट होता है सेकेंड होता है। तो शक्ति यानी पावर का जो ऐसा यूनिट होगा जूल पर सेकेंड, और इसको दोस्तों वाट भी कहते हैं। दोस्तों, इसका जो नाम वाट रखा गया है, जेम्स वाट साइंटिस्ट के नाम के सम्मान में इसका वाट नाम रखा गया। तो शक्ति का जो ऐसा यूनिट होगा या वाट या फिर जूल पर सेकेंड। अब ऑप्शन की बात कर लेते हैं। बी ऑप्शन में कार्य करने की क्षमता। तो दोस्तों, कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। दोस्तों, कार्य एवं ऊर्जा का जो ऐसा यूनिट होता है जूल होता है। इसके बाद डी ऑप्शन में है गति परिवर्तन की दर, मीन्स यानी चेंज इन वेलोसिटी पर यूनिट टाइम। तो दोस्तों, वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। त्वरण का जो ऐसा यूनिट होता है दोस्तों मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। आप इन सभी पॉइंट को याद रखिएगा, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वर्षा की बूंद गोलाकार क्यों होती है। दोस्तों, द्रव का एक प्रॉपर्टीज होता है कि कोई भी द्रव जो है कम से कम क्षेत्रफल प्राप्त करना चाहता है एवं कम से कम आयतन घेरना चाहता है। दोस्तों, अगर कम से कम क्षेत्रफल प्राप्त करना चाहते हैं कोई भी द्रव, तो अगर वो गोलाकार होंगे तो कम से कम क्षेत्रफल प्राप्त करेगा। तो इसी गुण को दोस्तों पृष्ठ तनाव कहते हैं। तो हमारा जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन, पृष्ठ तनाव के कारण। साथ ही दोस्तों, पृष्ठ तनाव यानी सरफेस टेंशन को टी से डिनोट करते हैं। टी बराबर जो होता है F/L होता है, जहाँ F जो है फोर्स को डिनोट करता है। फोर्स का जो ऐसा यूनिट होता है दोस्तों N यानी न्यूटन होता है, और L जहाँ पर लेंथ लंबाई को डिनोट करता है। तो लंबाई का जो ऐसा यूनिट होता है मीटर होता है। तो सरफेस टेंशन यानी पृष्ठ तनाव का जो ऐसा यूनिट होगा न्यूटन प्रति मीटर होगा। आप इसका ऐसा यूनिट याद रखिएगा, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। साथ ही दोस्तों, पृष्ठ तनाव से और बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वर्षा के बूंद गोलाकार होते हैं पृष्ठ तनाव के कारण। साथ ही पतली सुई को जो है पृष्ठ तनाव के कारण ही पानी पर तैराया जा सकता है। और वर्षा के दिनों में गंदे जलों पे जो है मिट्टी के तेल का छिड़काव कर देते हैं, जिससे जो है पानी का जो है पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, और उसके ऊपर जो मच्छर का लार्वा तैर रहे होते हैं डूब जाते हैं और सांस नहीं ले पाते हैं, मर जाते हैं। तो इन सभी ये क्वेश्चन पृष्ठ तनाव से रिलेटेड पूछे जाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, द्रव की बूंद द्वारा सिकुड़ने तथा न्यूनतम आयतन ग्रहण करने की प्रवृत्ति निम्नलिखित गुण के कारण होती है। दोस्तों, इससे पहले डिस्कस कर चुके हैं, यह पृष्ठ तनाव के कारण से होता है। कोई भी द्रव जो है कम से कम आयतन प्राप्त करना चाहता है और सिकुड़ना चाहता है, तो पृष्ठ तनाव सरफेस टेंशन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उष्मा विकिरण की गति होती है। दोस्तों, हीट रेडिएशन की जो गति होती है प्रकाश के वेग के बराबर। दोस्तों, रेडिएशन में जो होता है उष्मा का संचरण जो है गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर होता है, बिना किसी माध्यम में, और उसमें माध्यम गर्म भी नहीं होता। प्रकाश के वेग के बराबर होता है इसकी गति। तो हमारा जो सही आंसर होगा दोस्तों बी ऑप्शन, प्रकाश के वेग के बराबर। साथ ही दोस्तों, हीट से रिलेटेड एक और एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि वायुमंडल गर्म रहता है। तो दोस्तों, वायुमंडल जो गर्म रहता है संवहन विधि द्वारा, कन्वेक्शन प्रोसेस के द्वारा गर्म रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निरपेक्ष शून्य तापमान पर। तो दोस्तों, निरपेक्ष शून्य तापमान जो 0 केल्विन को कहते हैं, और इसको अगर आप सेल्सियस में चेंज करते हैं तो -273.15 डिग्री सेल्सियस होता है। इस पॉइंट को आप याद रखिएगा, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, -273.15 डिग्री सेल्सियस और 0 केल्विन होता है। इसको परम शून्य तापमान भी कहते हैं, और यह दुनिया में सबसे कम तापमान है, और यह प्रकृति में नहीं हो सकता। इसका यह तापमान जो प्राप्त किया जा सकता है सिर्फ प्रयोगशाला में। और इसमें जो होता है दोस्तों बी ऑप्शन सही है, आणविक गति रुक जाती है निरपेक्ष शून्य तापमान पर यानी 0 केल्विन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मछलियां जमे पानी की झील में जीवित रह सकती हैं क्योंकि। दोस्तों, झील का जो ऊपरी सतह है तापमान कम होने के कारण से जम जाते हैं। पानी जो बर्फ बनता है 0 डिग्री सेल्सियस पर, और बर्फ जो है उष्मा का कुचालक होता है, यानी अपने अंदर से जो है हीट को बाहर नहीं जाने देता है। तो झील का जो अंदर यानी तल का जो पानी रहता है वो जमता नहीं है, क्योंकि ऊपरी भाग जो है बर्फ बन जाता है, और नीचे का जो पानी रहता है उसके तापमान को बाहर नहीं जाने देता है, तो नीचे का सतह का पानी नहीं जमता है। तो हमारा जो सही आंसर होगा सी ऑप्शन, झील की तली का पानी जमता नहीं है और पानी रहता है, तो इसमें मछलियाँ जो है जीवित रह सकती है। सही आंसर होगा सी ऑप्शन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पहाड़ों पर पानी निम्नलिखित तापमान पर उबलने लगता है। दोस्तों, क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट जो डिपेंड करता है दोस्तों दाब पर। अगर दाब अधिक होगा तो क्वथनांक भी अधिक होगा, अगर
दाब कम होगा तो क्वथनांक भी कम होगा। और दाब यानी प्रेशर जो डिपेंड करता है दोस्तों टेम्परेचर पर। अगर आप 165 मीटर ऊपर जाते हैं तो 1 डिग्री सेल्सियस तापमान में कमी आती है। अगर आप 1 किलोमीटर ऊपर जाते हैं तो 6.4 डिग्री सेल्सियस की तापमान में कमी आती है। तो अगर आप पहाड़ पर जाते हो तो पहाड़ ऊंचाई होते हैं, ऊंची जगह, तो अगर आप ऊंचाई पर जाते हैं तो तापमान कम होगा, तो तापमान के कम होने से दाब कम होगा, दाब के कम होने से क्वथनांक कम होगा। तो इसलिए जो है पहाड़ पर पानी जो है 100 डिग्री सेल्सियस से कम पर उबलता है। इसी कारण से जो है पहाड़ पर खाना बनाने में समस्या होती है, क्योंकि वहाँ पर पानी जो है जल्दी जल्दी वाष्प बन के उड़ने लगता है। हमारा जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन 100 डिग्री सेल्सियस से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विकिरण पैरोमीटर में कितना तापमान नापा जा सकता है। दोस्तों विकिरण पैरोमीटर का जो उपयोग किया जाता है दूर की वस्तुओं के लिए, क्योंकि विकिरण में माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती है और इसमें दूर की वस्तुओं का तापमान नापा जाता है। जो सही आंसर होगा 500 डिग्री सेल्सियस से ऊपर। और यह सूर्य की जो हीट को जो नापा जाता है इसी विकिरण पैरोमीटर के द्वारा दूर की वस्तुओं के तापमान को मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कणों के द्वारा हीट ट्रांसफर की क्रिया को कहते हैं। दोस्तों कण के द्वारा हीट ट्रांसफर की क्रिया को कंडक्शन यानी चालन कहते हैं। और यह जो क्रिया होती है ठोसों में होती है। चालन की क्रिया जो होती है ठोस पदार्थ में। हमारा जो सही आंसर होगा बी ऑप्शन कंडक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म से गुजरता है तो जो वर्ण सबसे कम विचलित होता है वह है। दोस्तों अगर श्वेत प्रकाश प्रिज्म से होकर गुजरता है तो सबसे कम जो विचलन होता है लाल रंग रेड कलर का जो सबसे कम विचलन होता है, और सबसे अधिक जो विचलन होता है बैगनी रंग का होता है, वायलेट रंग का सबसे अधिक विचलन होता है। तो लाल सबसे कम होता है और बैगनी सबसे अधिक होता है, आप इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, से होकर गुजरते हुए प्रकाश की गति न्यूनतम होती है। दोस्तों प्रकाश का वेग सबसे अधिक होता है निर्वात में 3 लाख किलोमीटर पर सेकेंड होता है। और ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो सबसे कम होगा तो कांच में सबसे कम होगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग, निर्वात में सबसे अधिक, और इससे कम वायु में एयर में, इससे कम जल में, और सबसे कम होगा कांच में। हमारा जो सही आंसर होगा सी ऑप्शन कांच में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रकाश निर्वात में भी चलता है क्योंकि प्रकाश संबंधित है। दोस्तों प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग है और प्रकाश अगर कोई भी विद्युत चुंबकीय तरंग है तो उसके संचरण के लिए किसी भी प्रकार के माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। तो इसलिए प्रकाश जो है निर्वात में भी चल सकता है। और ध्वनि जो है साथ ही प्रकाश जो है अनुप्रस्थ तरंग है और ध्वनि जो है अनुदैर्ध्य तरंग है, इसलिए ध्वनि के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। प्रकाश अनुप्रस्थ तरंग है। हमारा जो इससे रिलेटेड ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो सही आंसर होगा सी ऑप्शन चुंबकीय क्षेत्र से। प्रकाश एक प्रकार का विद्युत चुंबकीय तरंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किसका उपयोग ब्यूटी पार्लर में हेयर सेटिंग के लिए किया जाता है। दोस्तों हेयर सेटिंग के लिए जो यूज किया जाता है सल्फर का उपयोग किया जाता है। बाल में जो है सल्फर मिलाकर एक वांछित रूप में सेट किया जाता है बाल को। तो हमारा जो सही आंसर होगा ए ऑप्शन सल्फर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में कौन सी गैस का सर्वोच्च ऊष्मांक है। दोस्तों हाइड्रोजन जो है सबसे ज्वलनशील गैस है, साथ ही इसका ऊष्मीयमान भी सबसे अधिक होता है और इसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता भी सबसे अधिक है। तो हमारा जो सही आंसर होगा दोस्तों सी हाइड्रोजन होगा, इसका सर्वोच्च ऊष्मांक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में कौन सा सक्रियता के घटते क्रम को निरूपित करता है। दोस्तों यहाँ पर फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन है, ये सभी तत्व जो है हैलोजन वर्ग के तत्व है। तो दोस्तों सबसे अधिक सक्रियता का जो क्रम होगा ए ऑप्शन फ्लोरीन की सबसे अधिक है, इससे कम क्लोरीन है, ब्रोमीन है, इसके बाद आयोडीन। तो दोस्तों सबसे अधिक जो है फ्लोरीन की है और इससे सबसे कम जो है आयोडीन का है। तो हमारा जो सही आंसर होगा ए ऑप्शन फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन, और ये घटते क्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक रबर का वर्गीकरण किस तत्व को डालकर किया जाता है जिससे कि इसे अधिक लचीला और अधिक मजबूत बनाया जा सके। दोस्तों इसमें जो उपयोग किया जाता है सल्फर का उपयोग किया जाता है, सल्फर तत्व का उपयोग, जिससे कि रबर जो है अधिक लचीला एवं अधिक मजबूत बन सके। रबर बहुत ही मुलायम होता है तो इसमें सल्फर मिलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अम्ल को तनु करने के लिए हमें, दोस्तों यहाँ पर जो कोई भी अगर घोल है तो उसमें 2 वर्ड यूज होता है। एक होता है तनु, तनु मीन्स होता है पतला, एवं सांद्र मीन्स होता है दोस्तों मोटा। तो अम्ल को तनु करने के लिए यानी पतला करने के लिए दोस्तों इसमें जल में अम्ल को उड़ेलना पड़ेगा। तो हमारा जो सही आंसर होगा बी ऑप्शन। अगर आप जल में अम्ल को उड़ेल देते हैं तो अम्ल की जो मात्रा है वो कम हो जाएंगे, अगर अधिक जल में उड़ेल देते हैं जिससे इफेक्ट कम पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पत्थरों एवं खनिजों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है। दोस्तों पत्थर एवं खनिज जो प्राप्त होते हैं पृथ्वी के भूपट्टी में यानी ऊपरी भाग में प्राप्त होते हैं। तो दोस्तों पृथ्वी के भूपट्टी में जो तत्व का सबसे अधिक परसेंटेज है ऑक्सीजन है, इसके बाद है सिलिकॉन। ऑक्सीजन का परसेंटेज है 46% और सिलिकॉन का परसेंट है 27.72%।
तो दोस्तों ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारा जो सही आंसर होगा सिलिकॉन होगा। सिलिकॉन के बाद दोस्तों एल्युमिनियम है और इसके बाद है दोस्तों लोहा। तो पत्थर एवं खनिजों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व ऑप्शन के अकॉर्डिंग सिलिकॉन होगा। सिलिकॉन जो प्राप्त होते हैं चट्टानों के रेत से प्राप्त होते हैं। रेत का जो सैंड का जो कण रहता है उसमें सिलिकॉन रहता है। तो हमारा जो सही आंसर होगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में स्थापित पहला परमाणु संयंत्र कौन सा है। दोस्तों भारत में स्थापित जो पहला परमाणु संयंत्र है तारापुर है। तारापुर जो है महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। हमारा जो सही आंसर होगा बी ऑप्शन तारापुर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गोबर गैस संयंत्र का आविष्कार किसने किया था। दोस्तों गोबर गैस संयंत्र का जो आविष्कार किया गया था सीवी देसाई साइंटिस्ट के द्वारा। सही आंसर होगा ये ऑप्शन। दोस्तों गोबर गैस में जो सर्वाधिक मात्रा में होता है मेथेन गैस होता है CH4 और इसको दोस्तों मार्स गैस भी कहते हैं। साथ ही दोस्तों बायोगैस में भी सबसे अधिक मात्रा में मेथेन गैस ही होता है CH4। सही आंसर होगा ये ऑप्शन सीवी देसाई। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में कौन सा स्तनधारी अंडे देती है। दोस्तों हमारा जो सही आंसर होगा सी ऑप्शन बतख चोंच प्लेटिपस। दोस्तों यह पूर्वी ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं और जो अंडे देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत में केंद्रीय औषधि शोध संस्थान स्थित है। दोस्तों केंद्रीय औषधि शोध संस्थान जो स्थित है लखनऊ में और देश का पहला यह इंस्टीट्यूट है मेडिकल के क्षेत्र में शोध के लिए। साथ ही दोस्तों दिल्ली में जो है भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान स्थित है दिल्ली में, नई दिल्ली में। और इसके बाद चेन्नई है, तो दोस्तों चेन्नई में जो स्थित है केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान जो स्थित है चेन्नई में स्थित है। आप इन सभी को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विकास की प्रक्रिया मनुष्य की सबसे निकटतम प्राणी निम्नलिखित में कौन सा है। दोस्तों सही आंसर जो होगा बंदर होगा। मनुष्य का जो विकास हुआ है, बुद्धिमान मनुष्य का जो विकास हुआ है बंदर के द्वारा, चिंपैंजी के द्वारा। सही आंसर बंदर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में किसमें रक्त नहीं होता है किंतु वह श्वास लेता है। दोस्तों हमारा जो सही आंसर होगा हाइड्रा। दोस्तों हाइड्रा में रक्त नहीं पाया जाता है फिर भी वह सांस लेता है। हाइड्रा जो है निडेरिया संघ के प्राणी है और इसमें दोस्तों ऊतकीय स्तर टिश्यू लेवल का शरीर संगठन पाया जाता है। सही आंसर होगा हाइड्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, डीएनए संरचना का मॉडल किसने दिया था। दोस्तों डीएनए का जो पूरा नाम है अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है इसका फुल नेम। और दोस्तों जेम्स वाटसन तथा फ्रांसिस साइंटिस्ट थे क्रिक ने पहली बार डीएनए का डबल हेलिक्स संरचना का मॉडल दिया था। तो हमारा जो सही आंसर होगा दोस्तों डी ऑप्शन वाटसन तथा क्रिक ने। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों अब हम आप लोगों को 2 क्विज का क्वेश्चन देते हैं जिसे सभी लोग कमेंट में जवाब दीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम के कीड़े का पालन क्या कहलाता है। धन्यवाद दोस्तों।